नहीं तो देखिए दोस्तों, मैं मंगाया था फ्लिपकार्ट में, मेरा ऑर्डर पार्सल आ गया है दोस्तों फाइनली। इसमें देखिए यहाँ पर प्राइस लिखा गया है और बार को थे ये प्रेस इधर था ना 550 रुपये। थोड़ा तबीयत है ख़राब हो गया है तो इसमें गिल्ली नेट है दोस्तों, बहुत अच्छा है ये। ऐसे वाला तो मैं पहली बार ज़िंदगी में लाइफ में ये वाला ऐसे नेट पहली बार यूज कर रहा हूँ दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वालिटी है फिनिशिंग के साथ और ये बना कर आया गया है, पूरा फुल फिटिंग होकर आया है दोस्तों। तो इसको बनाने में 2-3 दिन लग जाता है। इसको फिर इसको लगाना पड़ता है, रस्सी लगाना पड़ता है, ऊपर वाला लगाना पड़ता है, नीचे वाला लगाना पड़ता है रस्सी। तो उसको ये वाला ठीक है, डायरेक्ट मिला है। इसको डायरेक्ट जाकर लगा लो, मछली मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये 2 फिंगर वाला है, 2 उंगली साइज का है ये, 2 उंगल ऐसे 2 फिंगर इसको बोलते हैं। ऐसे mm के हिसाब से बताऊँ इसको 45-50 mm का है नेट का साइज, 2 उंगली साइज का। ऐसे थोड़ा हल्का छोटा भी आता है, बड़ा भी आता है, लेकिन 5 mm 10 mm इधर उधर होता है। 2.5 mm जैसे 55-60 mm का भी रहता है। तो दोस्तों ज़्यादा बड़ा मंगाने से वो सिंगी मछली नहीं फंसता है ज़्यादा। इससे थोड़ा बड़ा हो जाएगा 3 उंगली 2.5 उंगली तो उसमें मांगूर फंसेगा दोस्तों। तो मांगूर के लिए तो मेरे पास है, लेकिन मेरे को सिंगी बहुत ज़्यादा पसंद है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इसको फ्लिपकार्ट से मंगाया था। ये लगभग ऐसे लंबाई इसका 4 फीट का। मैं इसको क्या निकाल कर बताऊँ यार, ऐसे ही बता दिया आप लोगों को। इसको तो ऐसे ही बता रहा हूँ आप लोगों को, क्या निकालूंगा इसको बताओ। इसमें ऐसे है, ये नीचे वाला है, उसके लाल वाला है नीचे वाला, और ये फुलिया वाला ऊपर वाला है। और इसका लगभग 4 फीट होगा, ऐसे लंबाई 4 फीट और ऐसे चौड़ाई मान के वो लंबाई 50 फीट और ऐसे 4 फीट होगा। 40-50 फीट चौड़ाई और लंबाई 4 फीट है। यहाँ से मेरे कमर से लेकर छाती से लेकर नीचे तक चला जाएगा, यहाँ से उतना देर तक आराम से चला जाएगा नीचे तक। 4 फीट में 5.5 फीट हूँ तो 4 फीट का है। तो बहुत अच्छा है दोस्तों। ये कंपनी का नाम है क्या है, फ्लिपकार्ट लिखा कंपनी इधर दिया गया है दोस्तों। बहुत अच्छा कंपनी है, डिस्काउंट भी मिला था मेरे को। यस नेट पर 50 mm लिखा है, 50 mm लिखा है। लंबाई है शायद इसका एम एल वो वाला 2 उंगली साइज, उसको बताया 50 mm लिखा है कि 50 फीट लिखा है, जो भी है ठीक है। पर 50 mm 50 फीट मान के 2 उंगली साइज को इसको बोल रहा है। उसका चौड़ाई इतना साइज का मछली लगेगा ना, तो उतना तो सिंग ही लगता है। तो दोस्तों मैं वीडियो को ज़्यादा देर ना कर यहीं पर बंद करता हूँ। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।